Get better now. We'll just set the angle. This is what we need, right? Perfect. Move this off. Yeah. And here will be the We are कितना हम भी कांड होने थी नीडेड ये ग्रू में हो रहे होगा ना तो ठीक है ऐसे यार या हैव यू गॉन लाइव पीपल का पीपल कैन सी ऑल ऑफ दिस क्या बिकॉज़ वी आर लाइव हां बट देन यू हैव टू वॉच फॉर अ स्क्रीन ठीक है देखो डॉग क्या है ओ यस यस ओ सलोनी सलोनी कैन यू आर यू देयर सलोनी आर यू देयर वी रन कॉल ओके सलोनी हे ऑडी How many times have you met met Odd? Four, five times. Four, five times? Yeah, many more. Hello? Hi. Saluni, I can't hear you. Exactly that, but we went live and we haven't started the session. So, okay, we'll start the session as well. Yeah, there are people joining in. Okay, chicken. Yeah. How many months? Months only, no? That was one and a half. No. I think two, two months. Cutie. Careful, careful. Abhi, ये लोग हेल्प के लिए पीछे रह गए ना प्रॉब्लम ना है ना बड़ा प्रॉब्लम स्क्रीन में हम कहाँ कहाँ पे बैठेंगे अभी on the screen.
Hello everyone. Hello. Hi, I'm Nishita from Papa Possum, co-founder. With me is Vinod, who specializes in Shih Tzu coat care and Shih Tzu grooming. So we have Audi with us, who is going to be our chief officer today, who is going to see and let us know how do we ace on our grooming skills. And with this, we have it's a female Shih Tzu. Her name is Chichi. Chichi. So we are going to groom her. And Shih Tzu is just 2 months old. So we will be covering topics on a puppy care of Shih Tzu, like a puppy coat care. And we will also be covering about and grown-up Shih Tzu coat care, things about their eye cleaning, paw cleaning, about their coat care, how to think, what things you need to go do it yourself at home, what things you need to go to a groomer, what questions you need to ask, all of it is going to be covered here. So we're going to be taking the puppy first. Okay. Yeah. If I need one. So a little bit about Vinod. Vinod with us has over 20 years of experience with Shih Tzu coat care, and he has won several awards in grooming. Yes, you can mention it yourself. Okay. Yeah, please. Recently, 2 years back, we started a grooming as a professional level in Doggerstop. So I participated in Pune, so when with the ABK imports, grooming competition. Yes. So I won over there as a model dog groomer, second class. And in this 2019, I won first place in model. Wow! Congratulations. That's amazing. So Vinod, like we spoke about it, a lot of pet parents, Shih Tzus and Lhasa Apsos are the growing breeds which are being adopted. And people are taking them as pets because they are small and easy to, but at the same time their coat care is of very important. Yeah, like it plays a very important role in their overall hygiene and their health. So we start with the puppy phase. So for puppies, when someone takes home a Shih Tzu puppy, what is the thing that you would suggest a pet parent to take care? First thing is their eyes, because they has got lots of hair on their face. You just show their camera. Yeah, there are lots of hairs on face, even though the mustache and the whiskers. The main part is whiskers. Dog. It's a sensor. Whiskers is a sensor. They give a right direction to the dog functioning while they are moving out around the stage. So more parents goes to the doctor. They say ki this will hurt the eyeball. So they usually cut the hair from that side. But aapko ye nahi karna. Is that okay? If I say, aye, please. More be most comfortable. Aapko ye baal nahi katne aake okay aake. Kyunki wo wahan pe uske saath जो उनके विस्कर्स रहते हैं वो सेंसर पॉइंट से तो वो कट हो जाते हैं एंड देन उन लोगों को खाने के टाइम पे उन लोगों को ये प्रॉब्लम रहता है बिकॉज़ इट पियर्स द लिप्स एरिया बिकॉज़ इट्स डीप इनसाइड उसके ये विस्कर्स रहते हैं इवन दो उनके आईबॉल के ऊपर भी विस्कर ये रहते हैं तो हाँ तो वो नहीं काटना है तो हमें उसकी केयर करना है मैं आपको दिखा देता हूँ किस हिसाब से I will never mind. So what Vinod is trying to say is that when you are trying to have a puppy at home, the most first important thing to take care is about the eyes. Aap uske aapke paas ke baal, people go to the doctor for trimming because of course they are first time pet parents and everyone is scared. But even if you are trying to trim the hair near the eyes, don't cut the lower part because you might end up trimming the whiskers as well. And whiskers is like the sensory part. Yes. Okay. So that is the sensory part, and unko khane ke time bhi it can hurt them. Yeah. And then because of that, wo chala khana nahi khate. Exactly. So ye hi ho jata hai Shih Tzu ke, kyunki unke jo face rehta hai, Shih Tzu comparatively Lhasa, thoda unka punch face rehta hai, and even though unka skull jo rehta hai, to eyeball ka socket jo rehta hai, wo thoda bahar rehta hai.
ओके तो बिकॉज ऑफ दैट आईबॉल डायरेक्टली है ना उसके विस्कस या जो भी बाल है उनके सराउंडिंग ये फेस एरिया में वो हेयर कट करने के बाद में शार्प एज जाते हैं एंड दैट पोक्स द आईबॉल एंड देन आफ्टर अल्सर चालू हो जाते हैं देन आफ्टर उनको ब्लाइंडनेस आना चालू हो जाता है तो ये मेन चीज है पपी की स्टेज में ही आप उसको यूज टू करवा दो कि ये जो बेसिक हाइजीन लेवल जो ये करवाना है हमें डॉक्टर को तो ये वो हैबिचुअल हो जाए तो देखो ये मैं टिश्यू पेपर ले रहा हूँ कभी भी टॉयलेट टिश्यू पेपर सबसे सॉफ्ट टिश्यू पेपर करते हैं तो मैं आपको दिखा देता हूँ आपको आईबॉल के यहाँ पे जो भी है वो वेटनेस जो भी आता है टियर ग्लैंड से एकदम सॉफ्ट हैंड से सॉफ्ट हैंड से आपको साफ करना है एंड जितना हो सके ये विस्कर पॉइंट या आंखों के आगे जो भी सराउंडिंग है आपको ड्राई रखना है ये वेटनेस टीयर्स जो आते हैं उसकी वजह से यहाँ के एरिया हाइजीन लेवल में प्रॉब्लम हो जाता है एंड देन इट स्टार्टेड टू स्टिंक बिकॉज ऑफ द आई डर्ट ओके तो आपके पास ये ब्रश होना जरूरी है दिस इज फ्लीको फ्लीको ओके तो फ्लीकोम आप स्टार्ट से शुरुआत से उसको ये करो ग्रूम करना चालू करो तो ये फर्स्ट पार्ट उसका हैबिचुअल होने के लिए क्योंकि फर्स्ट टाइम कभी कभी यहाँ पे बाल चिपके रहते हैं तो हम लोग हार्शली ये खींच लिए तो उनको पेन हो जाता है समझे okay. तो हमें उनको पेनफुल में नहीं डालना है क्योंकि यहाँ का सेंसिटिव एरिया रहता है फेस पकड़ो देन आफ्टर अप साइड उसको ले लो देन आहिस्ता आहिस्ता आंखों के पीछे खींचना है हल्का जहां पे स्टक हो गया आपको साफ कर लिए हल्का सा खींचना है एक माइल्ड हाथ से नॉट लाइक अ फुल स्ट्रेच बट जस्ट अ जेंटल जेंटल ताकि उसको ये स्ट्रेसफुल ना होवे और फिर नेक्स्ट टाइम वैसा हो गया जब भी वो कुम देखेगा तो डर जाएगा एग्जैक्टली तो इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है दैट इन अ पपी स्टेज व्हेनेवर आप उसको पानी में इंट्रोड्यूस कर रहे हो या कोम से इंट्रोड्यूस कर रहे हो द एक्सपीरियंस नीड्स टू बी अ रिवॉर्डिंग द एक्सपीरियंस नीड्स टू बी अ गुड मेमोरी ताकि नेक्स्ट टाइम द डॉग इज नॉट स्केयर्ड ऑफ ग्रूमिंग और एनी गेटिंग कोम सो लाइक यू सी हियर चीची इज गेटिंग हिज ब्रशेस इवन दो अभी उसी हिसाब से क्योंकि ये टिश्यू जो रहता है टॉयलेट टिश्यू पेपर वो बहुत ही सॉफ्ट रहते हैं एंड इट वोंट हर्ट टू द आईबॉल तो हमें आईबॉल के अंदर जो भी डर्ट है लाइक दिस एरिया में तो हमें एक जेंटली टच देना है आंखों के यहाँ पे तो वहां डर्ट सब निकल जाती है सो दीज आर द थिंग्स व्हिच यू इफ यू कैन यू कैन डू इट होम इफ नॉट देन यू कुड सी अ ग्रूमर you could always contact someone professional who is at it because as you know ki ghar pe hamesha things are not done in the proper way but it is also important that of course you can't keep visiting a groomer every now and then and so it is important that you clean and do that small little brushing for the puppy and please remember that the experience has to be good it can't be a trauma for the puppy because it will always leave them in a very bad shock. What say Chichi, है ना? और grooming table उनको grooming manners जो देना है table manners उसमें आप puppy को puppy stage में जब लेओगे at that moment उसको वो playful होना चाहिए तो वो एक जैसे आपने बताया अभी traumaful होना नहीं चाहिए तो उसको यहाँ पे table पे आने के बाद एक मजा भी आना चाहिए और उसके बाद में रिवॉर्ड भी मिलना चाहिए दैट मींस उसको मालूम पड़ेगा कि ग्रूमिंग टेबल पे आना है दैट मींस माय ग्रूमिंग सेशन इज देयर तो दैट पार्ट इज वेरी एंजॉयबल राइट हां इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि आप उसको रिवॉर्ड करें ताकि इट इज लाइक अ पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट फॉर द डॉग एंड इट डज नॉट टेक बैक एनी बैड मेमोरीज अबाउट ग्रूमिंग तो उसी हिसाब से देखो जैसे अभी ये पपी बैठा है मैंने उसी हिसाब से उसको बिठाया देन आई गिव अ लिटिल मसाज टू हर तो उसको फील गुड होना चाहिए कि हम उसको यहाँ पे बिठा के कुछ टॉर्चर नहीं कर रहे मसाज कर रहे या मजा आ गया उसको सो यू नो व्हिच मंथ डू यू सजेस्ट वी शुड लाइक घर पे कब तक करना चाहिए फर्स्ट टाइम ग्रूमर के पास कब जाना चाहिए देखो फर्स्ट टाइम ग्रूमर फर्स्ट आप डॉक्टर का सलाह ले लो डॉक्टर जिस हिसाब से बोलेंगे उस हिसाब से आप जाओ बट 3 or 4 months आप स्टार्ट करो ग्रूमिंग
क्योंकि यही मेन चीज है, जब पपी मोल्ड होता रहता है, उसका बिहेवियर मोल्डिंग होता रहता है, तो आप उसको ग्रूमिंग के लिए लेके जाओगे तो फिर वो थोड़ा थोड़ा इजीली अडेप्ट करेगा, अदरवाइज वो थोड़ा मीन्स कुछ दिनों के बाद, मतलब कुछ डॉक्टर बोलते 4-5 महीने के बाद मिले तो सडनली ग्रूमर के पास जाएगा, देन आपका वो ये हो जाएगा, एक शॉक मिल जाएगा, इसलिए थोड़ा बहुत घर का ये मैनर्स देना है आपको, देन आफ्टर ग्रूमर के पास जाना ही जाना है, 3 महीने के आसपास जाओ। ओके, एंड इनके पॉ क्लीनिंग, लाइक जब किड्स होते हैं, पपीज होते हैं, तब इनका पॉ के बारे में, ये मस्ट है, आपने अच्छा क्वेश्चन पूछा, क्योंकि देखो जब भी पपी आता है, शिह त्ज़ू ब्रीड है या लासा है और जो भी हेरी डॉग्स है, उनके अंडर पॉज है ना बाल आते हैं, एंड यहाँ पे जो पैड है, जो ग्रीप मिलता है उनके टाइल्स में, मोस्टली डॉग जो भी लेते हैं घर पे टाइल्स ही होता है उनके, एंड बिकॉज ऑफ दैट जब ये बाल बढ़ते हैं और ये कवर अप करते हैं उसके पैड को, और पैड के वजह से उसको ग्रीप नहीं मिलती है, देन इट स्टार्टेड टू गेट टर्न, मींस थोड़े बोन्स स्लिपरी हो जाते हैं, देन उनके हॉक्स जो रहते हैं काऊ हॉक होने चालू हो जाते हैं, तो ये प्रॉपर जब ये रबर मैट या इस पे उसको खड़े गए रहे तो वो खड़े हो जाते इस लेवल में, बट टाइल्स पे ये स्लीप होना चालू हो जाता है, एंड बिकॉज ऑफ दैट कि ये जो पैर है पीछे के, इवन दो द पास्टर जो भी उसके पास्टर्स है उसके आगे के फ्रंट का ये लेग उसके लेग्स वो बेंड होना चालू हो जाते हैं, क्योंकि पपी स्टेज में कुछ भी बोन फटाफट मोल्ड होता है, समझे, तो इसलिए आपको पैर जो है वो टॉप है जो भी है वो आपको क्लीन रखना है, फॉर दैट आपको ग्रूमर के पास, प्रोफेशनल ग्रूमर के पास जाना है, जो उसके पैर परफेक्टली कट कर दे पैर के आगे बाद, जो उसको ग्रिप करने में और टाइल्स पे या कोई भी फ्लोर पे ग्रिप में इजी पड़े। इफ यू आर अ फर्स्ट टाइम पेट पेरेंट, अनलेस यू हैव वेरी गुड एक्सपीरियंस हैंडलिंग अ डॉग एंड ट्रिमिंग स्टफ, it is recommended that for the cleaning of paw pads and for trimming, you take the dog to a groomer and you can tell them ki aapko paw pad ke haircut karne hai, rather than saying ki mujhe, you know, the dog is slipping, main kya karu. So the dog slipping ka issue is because unke paw ke baal bade ho gaye hain, and that is coming between their grip on the floor, between their paw and the floor. So that is why they need to be trimmed. Sharad is asking, we have a question from the viewer. Okay. Please tell us something about care of coat in the paws and on the pads. So yeah. Sharad, I hope we have covered the question that you had asked. That this and iske baad jo hum log paws ke upar kuch apply karna hai ya? Ha, paw cream aata hai. Papa ka bhi hai paw cream. वो आप अप्लाई कर सकते हैं, कुछ कुछ पैड जो रहते हैं वो बहुत ही ड्राई होते हैं तो उन लोगों को ग्रीप करने में मिलता नहीं, इवन दो आपने यहाँ के बाल कट करने के बाद में भी वो ग्रीप करने के लिए मिलता नहीं, क्योंकि अपना जो भी फ्लोर रहता है वो बहुत ही स्लिपरी रहता है, इवन दो जब हम साफ सफाई करते हैं हम बोलते हैं बट कभी होता नहीं, डस्ट रहते तो उसके वजह से पैड पे और डस्ट की वजह से स्लिपरी और हो जाता है, तो पॉ क्रीम्स है वो आप अप्लाई कर सकते हैं तो थोड़ा मॉइस्चर हो जाता है एंड देन ग्रीप आ जाता है और वो नीडफुल है समवॉट, कभी कभी उनके पैर को रैशेस भी आ जाते हैं, कट भी आ जाते हैं, तो पॉ क्रीम जो है वो हेल्पफुल उसको क्योर करता है। एंड यू नो व्हाट विल यू टॉक अबाउट द अर्ली एज न्यूट्रिशन जो उनके कोट पे इफेक्ट देता है, सम कॉड लिवर ऑयल और समथिंग सेकंड थिंग, देखो जो भी हेरी डॉग है आप देखने गए तो उनके नरिशमेंट के लिए थोड़ा ऑयल जरूरी है इन द फूड, इन द फूड ओके, आप थोड़ा बहुत कोकोनट ऑयल, जो वर्जिन कोकोनट ऑयल वो ऐड कर सकते हैं, पपी स्टेज में आपने थोड़ा दो दो एक एक एमएल ऐड करना चालू किया तो यूज टू हो जाता है, उनके स्टैंड में भी यूज टू हो जाता है एंड दैट गोज टू द नरिशमेंट टू द स्किन इवन द कोट, तो ये एक पॉइंट माइंड रखो। ओके, so I think with the puppy stage we have covered the type of questions people usually have having a Shih Tzu puppy about their coat, about their food, about their eye, about the watering of the eye, how to, you know, trim uska pointed nahi rakhna chahiye, pointed like, how to make it blunt, like agar pointed nahi hoga, regarding what pointed, agar aapko iska, aap iske baal ke aage trim kar rahe ho usko, ha wo nahi karna hai aapko कभी भी, देखो आपको मोस्टली देखो ये पार्ट अभी जो है उसका ग्रोइंग पार्ट है, इट विल ग्रो एंड इट स्लोप डाउनवर्ड्स, नीचे स्लोप हो जाता है,
थोड़ा बहुत आप देखो हाइजीन लेवल रखना ही है, जब भी खाना खाता है तो टिश्यू पेपर से सबसे पहला आपके पास वेट टिश्यू पेपर है उससे साफ करो, देन आफ्टर ड्राई टिश्यू पेपर से उसका ड्राई होना जरूरी है क्योंकि ये मुस्टैच पार्ट है वहां पे बिकॉज ऑफ द टीयर्स वो वेटनेस रहता है तो उसके वजह से स्टेन आना भी चालू हो जाता है समझे, और इवन दो तो स्टेन भी हो जाता है क्योंकि वो डर्ट होने की वजह से, तो आपको वो आंखों का पार्ट साफ रखना है ड्राई टिश्यू पेपर से, टॉयलेट पेपर या सॉफ्ट टिश्यू को जो भी है, बट वो हार्मफुल मींस रफ ये नहीं है, ब्रश करना है हमें, ब्रश को करना ही है, ब्रश किए बिना वो एक एक सिंगल पार्ट नहीं होएगा, ओके। देन एक पार्ट आ जाता है नेल्स, नेल्स का पपी स्टेज में उनके नेल्स बहुत शार्प रहते हैं, हम लोग को हर्ट होते हैं, देन हम डॉक्टर के पास जाते हैं, आफ्टर दैट नेल क्लियर करने के बाद में आपको पॉलिश जरूर करना है क्योंकि ये है एक इनके जो फ्रंट लेग में फिफ्थ फिंगर रहते हैं और हर एक डॉग को फिफ्थ फिंगर से अपनी खुद की आग साफ करने की आदत रहती है जब भी, एंड बिकॉज ऑफ दैट शार्प एज उनके आईबॉल हर्ट होने की शोस पीपल द चीचीज नेल सो दैट दे कैन अंडरस्टैंड कैसा शार्प, थोड़ा कैमरा के वहां पे ताकि एक आप पकड़ लें श्योर यहाँ पे दिखा देता हूँ, सी दिस इज द फिफ्थ फिंगर ओवर हियर दिस पार्ट, तो ये फिफ्थ फिंगर पे भी शार्प एज के नेल्स रहते हैं उसी से हाँ वो आग साफ कर लेते हैं, तो ये हाँ बिकॉज ऑफ द हेयर वो मेकआउट नहीं कर पाते, हमें उसके ऊपर भी ध्यान देना है क्योंकि वो आईबॉल को हार्ट ये हो सकता है, हर्ट हो सकता है, तो वो आपको पूरा ब्लेंड करना है पूरा ब्लेंड कैसे करते हैं देर आर ट्रिमर्स ये नहीं, आपको ये प्रोफेशनल ग्रूमर के पास जाना है बिकॉज उनके नेल्स में ब्लड वेंस होती है, एक बार कट हो गया तो पेनफुल रहता है, फिर वो ट्रॉमा में जाएगा, एक फोबिया आ जाएगा हम लोग के लिए, इसीलिए जब भी आपको ये नेल क्लिपिंग करवाना है तो आप प्रोफेशनल ग्रूमर के पास या डॉक्टर के पास जाओ और वहां पे करो क्योंकि इनकेस कभी ब्लीडिंग हो गया तो वो आपसे नहीं रुक सकता है, डॉक्टर के पास या प्रोफेशनल ग्रूमर के पास वो सब कुछ हो सकता है। So we have more questions from the viewers. One is asking, paw butter is not effective. Any other option that you can suggest? Paw butter क्या हुआ है मतलब? हाँ मतलब crack paws के लिए वो पूछ रहे हैं। तो संगीता, if you can elaborate more on what has happened to the paws, so we could help. देखो अभी कैसा है paw butter initial stage में आपने लगाओगे तो ऐसा नहीं कि आपने लगाया और फटाफट heal हो गए. Will take time and then after paw butter लगाने के बाद में आप ये भी ध्यान रखना है ये वो butter को paw butter को कुछ movement के लिए रहना भी चाहिए, वो bond है या जो भी है थोड़ा socks पहना के रखो क्योंकि otherwise आपने apply किया then after छोड़ दिया then वो जमीन पे चलेगा then फिर उसका use ही नहीं, तो यूजफुल होने के लिए quite a movement उसका जरूरी है उसके बॉडी पे रहना. We have a question from Sharad. That is it true that floor detergents can be harmful for the dogs and cats? Yeah, somewhat because of what? क्योंकि इनके जो paw के नीचे जो बाल रहते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ, इनके नीचे जो बाल रहते हैं paw के साइड में, वहां पे जो है डेलिकेट एरिया है, वहां के बाल तो काटना नहीं है, आपके ऊपर के सिर्फ paw पैड दिखना है, बट बाकी के जो बाल है वहां पे अभी डिटर्जेंट है या जो भी ये करना है साफ सफाई का ये है वो बाल सोकअप कर लेता है, गीला रहेगा तो सोकअप कर लेता है, एंड इनकी आदत रहती है जहां पे भी गीला है तो दे स्टार्टेड टू लिक, खुद को साफ करते हैं क्योंकि दे हैव गॉट अ सेंस ऑफ स्मेल बहुत ही पावर रहती है, तो उन लोग को एक कुछ अलग से स्मेल आ रहा है उनकी बॉडी से तो दे स्टार्टेड टू लिक दैट, वहां से निकालना चालू करते हैं एंड देन डिटर्जेंट गोस टू द पॉट. ओके, तो इसके लिए तो यू हैव टू यूज ग्रीन प्रोडक्ट कोई भी, हाँ ग्रीन प्रोडक्ट जो भी है इको फ्रेंडली जिससे वो कोई भी एनिमल को है हार्म ना. ओके, सो आई थिंक विद दिस वी कैन देखो एनल ग्लैंड उनके जो है एनल ग्लैंड के यहाँ पे बाल रहते हैं क्योंकि हेरी डॉग है, फिर उन लोगों को पूपिंग के टाइम पे प्रॉब्लम और मेल है, फीमेल के जेंडर के आजू बाजू में बाल रहते हैं कभी नहीं कटवाना है
इसलिए ग्रूमर को ग्रूमर भी करा हुआ रहेगा, आप ना बोलो क्योंकि फीमेल है तो देखो आप बताता हूँ, फीमेल है कहीं पे भी बैठ गई तो उसका ग्लैंड ओपन रहता है, बाहर की डर्ट भी जाने की चांसेस रहते हैं, ये एज अ प्रोटेक्शन लेयर के हिसाब से काम करता है एज अ रिसर्च, जो गंदगी अंदर जाने नहीं उसको भी रहना है, थोड़ा लेंथ रहेगी तो कम करो बट बाल जरूरी है। एट द मोमेंट व्हाइल ही सैट डाउन तो उनका जेंडर बाहर आता है, कभी कभी फ्लाइज बैठती है, देन आफ्टर डस्ट रहता है वो उनके जेंडर को लग जाता है, तो ये एज अ ब्रिसल उसको साफ रखता है, जब भी जेंडर अंदर जाता है ग्लैंड एरिया ट्रिमिंग एंड फीमेल्स के लिए स्पेशली दैट ग्लैंड एरिया ट्रिमिंग शुड नॉट बी डन एज विनोद मेंशन्ड कि वहां पे दे हैव फंगल इन्फेक्शन होने के चांसेस रहते हैं, बट जस्ट टू कीप इट क्लीन क्लीन थोड़ा बहुत आप टिश्यू पेपर आते हैं वेट वाइज जो ग्लैंड्स एरिया में एकदम ये रहे इरिटेट ना करे, देयर आर सेवरल ब्रांड्स जो एकदम एलोवेरा चलते हैं माइल्ड तो वहां पे वो उसको यूज कर सकते हैं। राइट, सो कैन वी गेट द स्टार ऑन द स्क्रीन नाउ, आई हैव बीन आस्किंग अबाउट हिम, ऑडी ऑडी So here is Audi with us, the star, who has been a very known dog here. So we will talk in detail about things that you should do at home and things that you need to go to a groomer for which can't be handled. Even if you know it, it's better to take a professional help because there are things which might be attached to it and you might not be aware because of course everyone has their limitations. So you just need to go. So Vinod, ek Shih Tzu ke liye, jise humne puppy cover kiya, when the Shih Tzu is growing up, उसके लिए घर पे कौन सी चीजें हमें एसेंशियली घर पे ही करनी चाहिए एंड हम लोगों को कौन सी चीजें हैं जो ग्रूमर के पास की जाए। जैसे हिसाब से मैंने अभी आपको पपी के स्टेज में ही बताया उसी हिसाब से इसमें भी है, बड़ा डॉग है तो आपको घर पे हाइजीन लेवल रखना है, जो उसका मेन पार्ट है आंख, आंख सबसे मेन है, देन ग्लैंड्स है क्योंकि हेरी डॉग है उसके एनल ग्लैंड के यहाँ पे पॉटी चिपकने के ज्यादा चांसेस रहते हैं, तो वो ग्लैंड आप साफ सफाई रखो एंड देन आफ्टर बेसिकली आपके अंडर पॉज भी कटिंग करना है आप ट्रिमर से करो, सीजर्स का यूज मत करो, सीजर्स आप स्पेशल ग्रूमर है वो प्रॉपर वे से कर सकते हैं, आपके हाथों से जब भी करने गए इनकेस पैड कट हो गया तो ब्लीडिंग हो जाएगा, देन आफ्टर लिम्बिंग एंड ऑल दैट तो फिर ये पेनफुल ट्रॉमा होंगे। आप इनके हेयर के ब्रशिंग के लिए कौन सा फोम सजेस्ट करते हैं? आपको बता देता हूँ, फ्ली कॉम जो है वो आपको आंखों के लिए यूज करना है, देन आफ्टर स्लीकर्स है, देर आर टू थ्री टाइप ऑफ स्लीकर, एक वॉल का आता है बट ये प्रोफेशनल ग्रूमर यूज करते हैं, आप घर में मत यूज करो क्योंकि इसके शार्प एजेस होते हैं जो ब्रिसल से उसके स्टील ब्रिसल रहते हैं उसके शार्प एज होते हैं, हम लोग नॉर्मली फेडअप कभी कभी फेडअप हो जाते हैं ब्रश करते करते क्योंकि डेली करना है तो फेडअप तो फिर हार्शफुल हो जाता है, तो ये जो ब्रिसल्स है उसको स्किन को हम हमारे स्किन पे भी रगड़ गए तो शार्प एजेस लगते हैं, इवन दो इनकी तो स्किन बहुत सेंसिटिव रहती है, आप उनके भी स्किन को भी हार्डली ब्रश करोगे तो हर्ट होने के चांसेस है, इसलिए ये ब्रिसल्स मत करो। देर आर सेवरल ब्रशेस जो जिसके ऊपर प्रेशर पॉइंट्स आते हैं जो हम डायरेक्टली उसके स्किन को भी ये कर सकते हैं जिससे उसको इसको क्या बोलते हैं ब्रिसल्स के ऊपर पॉइंट्स आते हैं प्रेशर पॉइंट्स। सो इफ आई कैन शो इट सी यू सी दैट आई एम नॉट श्योर इफ यू गाइस कैन मेक आउट, सो दिस ब्रश डज नॉट हैव एनी टिप्स ओके, इट डज नॉट हैव एनी टिप्स ऑन इट, इट्स डायरेक्टली द ब्रश टीथ एंड इफ यू सी दिस वन
It has with the pressure points. It has the points and it has those coverings on each teeth. So even if it goes a little deep, it will not harm the dog. So this is suggested, the one with the covering on the teeth is suggested for the home use. And the other one is for the professionals. This helps to remove the knots specially. Okay. Because hairy dog, we have not grooming profile because they are hairy dogs. So, Audi is not possible. Okay. Yeah, yeah. Okay. So, this is Audi. So, this way, we have to brush karte, most probably brush twice a day. Karna hai. Early morning stage or evening stage. I mean, this is the one. Is that okay? One more. This one. Yeah, I think this is okay. Yeah, this is no. Pehle wala because the fur is too. The fur is white. Yeah. Yeah, yeah, perfect. Perfect. No, not this. It shut that. 8 minutes. This is fine. This is fine? Yeah, cool. Sorry, guys. We just trying to get the best view for you. Yeah, second. Yeah, perfect. जब भी नो क्योंकि डेली आपको करना है ट्वाइस अ डे अर्ली मॉर्निंग और इवनिंग मॉर्निंग क्यों क्योंकि नाइट पीरियड में पूरा मेस हो जाता है देन आफ्टर मॉर्निंग में ब्रश करे तो फुल डे उसका विदाउट ब्रशिंग चल सकता है क्योंकि ऑलरेडी ग्रूम हुए तो फिर दिन भर का जो भी मेसिंग है मतलब मस्ती है उसमें थोड़े बहुत नॉट्स आ जाते हैं रैगिंग करना है सब कुछ रहते ही है डॉग है तो डॉग तो मस्ती करेगी हमारा पेटिंग भी जो हम लोग उसको थोड़ा पेट करते पैम्परिंग करते एट दैट मोमेंट बालों वाले जो है
Stand very important for this. You with face cleaning where you are combing his hair, if you start ear cleaning, becomes eye and for near mouth, considering that is important. We saw the null head and other things you are petting. हम डीप वेट ऑफ दैट नॉट्स होने के चांसेस ज्यादा होते हैं. डी डॉग देयर हैज गॉट अ डबल कोट. एक सिंगल कोट रहता है इन एक अंदर रहता है. ऑफ दैट थोड़ा बुशी होने की वजह हम जब भी को पेटिंग या परिंग करते हैं सो जा आफ्टर फ्री में उस नॉट होने के चांसेस होते हैं. ओके एट द टाइम ऑफ इवनिंग जब स्लीपिंग टाइम है वो टाइम पे भी हमें ब्रश करना है. So, okay. So morning and night both we are both, yeah. Using this brush with covering on the top. So points. Points to use the slicker brush for brushing in the morning. With that, front should work on that. I mean, the hairs and beard aega. But actually in the tissue hole because tissues are very soft to use. Again, morning में उठा है तो फिर आइडर्ट आने के ज्यादा रहते हैं तो आइडर्ट हमें फिर से उसी हिसाब से यूज करना है. पे लेना है आईबॉल पे थोड़ा सा प्रेस करना है. प्रेस करने के बाद में जो भी डर्ट है वो फटाफट ड्राई टिश्यू को चिपक जाती है एंड इजीली वो हम निकाल सकते हैं. ओके ये डेली जो भी है वो हमें घर पे हाइजीन लेवल करना है. जो भी है जो है सिंगल है साफ कर ले. एक ध्यान है कि विस्कस जो विस्कस साइजिंग है नॉर्मल उससे भी ये है विस्कस वो तो मैं के और जाने फूड के चल लेते हैं ये हो जाता तो आपका पानी होने तो ब्रश आपको उसको जेंटली करना है. डीप ए दो फिंगर को रोट या पकड़ आगे भी बाल तो नीचे नहीं और फिर इनको जो उनके जो है तो
Yeah, I'm sorry guys again. We are in a very remote, like close, enclosed area, so network issues ho raha hai. So important thing that I was saying was that Audi is so comfortable on the table. I've heard dogs jumping. I've heard dogs ki logo ko handle karna difficult hota hai. So that training starts from the puppy state itself, where they do not associate grooming with something very bad experience. That and hence you need to develop, you need to reward the dog with treats, you need to reward, say good boy, and make them comfortable on the grooming table, so that like Audie is sitting here without shaking much or doing anything. We need to do that. So we have a question from the viewer. Are floor detergents harmful for the skin of the pets? Is kennel wash liquid recommended to use? So we Corveni, is that is how we spell your name. So we covered this topic in the session sometime back, that what happens is if the floor liquid is not eco-friendly or something, and since the dogs have fur near their paws, that fur will absorb that liquid, and because it's something wet, dogs will tend to lick it, and that is why it will go inside their body and it will cause harm. So it is recommended that you use eco-friendly or a pet safe floor cleaner, so that it does not harm them. And even though the paw pads, yeah. Okay, can we move forward? Yeah, please, you can. So we use this resting pillow. So I mean, I'm just showing it. So we are using this sleeping pillow for Audi, for him to rest comfortably and be good while we groom him. So it's like a proper massage session for him, where the rest pillow comfortably can lie down. Now the part comes to the head part. Again, tell me. Okay. Zian, so Vinod covers the overall grooming, the head wrapping, he said that it is not recommended that you do head wrapping. Could you just quickly cover kar sakte ho? Zian is there online and she is asking about hair wrapping. Hair wrapping ke bare mein maine bataya. Fir se dekho, आपके घर पे सिंगल डॉग है तो यू कैन यूज दैट पार्ट, बट द सेकंड थिंग, जब भी, क्योंकि देखो बाल है, बड़े बाल है, तो उनको कभी भी टाई अप करना है तो टाई अप करने के बाद में स्किन को ज्यादा पुल नहीं करना है, वो थोड़ा बहुत कंफर्ट जोन में रहना चाहिए. जो भी बाल हम टाई अप करें या रैपिंग करें अदर मुंह में, वो फिर उसको कम्फर्ट जोन में रहेगा तो फिर वो कम्फर्टेबली मूव करेगा, अदरवाइज थोड़ा बहुत तो बॉडी वेट आ जाता है बिकॉज ऑफ द रैपिंग. तो वो कभी कभी स्क्रैच करते अदर मोमेंट, फिर उनके नाखून से वो बाल टूटने के चांसेस रहते क्योंकि रैपिंग हो गया रहता है, तो लास्ट एंड जो भी है बचा हुआ वहां से बाल टूटते, तो इतने बड़े बाल के साथ दूसरे बीच में के बाल टूट गए तो फिर वो बाल ग्रो करके फायदा नहीं. तो जितने बाल ओपन रहेंगे उनको, उनके स्किन को भी, क्योंकि बालों को एज वेल उनके स्किन को हवा की जरूरत है,
जो नेचुरल हवा है उसकी भी जरूरत है, क्योंकि बाल है तो उसके अंदर डर्म और मॉइस्चर चढ़ जाता है, तो स्किन को नॉर्मल एयर की भी जरूरत है, जैसे ऑक्सीजन लेवल उनको चाहिए तो वो मिलना जरूरी है। तो इसलिए मोस्ट प्रोबेबली फॉरेनर, क्योंकि वहां का क्लाइमेट और यहाँ का इंडिया का क्लाइमेट बहुत ह्यूमिड जो क्लाइमेट है वो उनको थोड़ा स्किन को डैमेज करता है, तो यहाँ पे हेयर रैपिंग नॉट रिकमेंडेड। So as per the Indian climate, because यहाँ पे humid है and if you wrap the hair, it can get more moisture and उतना हवा नहीं मिलेगा, so it is not suggested in the Indian climate. I hope ZRB could answer your question. If you have any further things, you can please ask us. We will continue with Audika. So he had tied ponies to Audi, वो जो निकाल रहे हैं अभी. छोटे छोटे rubbers use करो जो भी easily टूट जावे. नॉर्मल रबर जो भी बड़े बड़े रबर ब्रांड से वो मत यूज करो, उससे ज्यादा करके अभी आपको दिखा देता हूँ, एक क्लोज में थोड़ा बहुत रहेगा तो बेटर। अभी देखो बैंड बांधने के बाद में मैं जिस हिसाब से आपको बताया रैपिंग करना है और या बैंडिंग करना है, फिर क्वाइट मूवमेंट, जब भी डॉग कभी कभी खुद को स्क्रैच करते हैं फिर वहां के बाल टूटते हैं, इस हिसाब से देखो बाल टूटे हैं, तो ये मेन चीज है आपको डेली ट्वाइस अ डे ब्रश करना है। एक टाइम आप रैपिंग करके बैंडिंग करके अब उसके फोरहेड की जो भी बाल है उसको बांध के रखना है, बट देखो आपको दिखाता हूँ, ये अभी नॉट्स हो गया है, इसमें से अभी मैं जो ब्रश यूज करूंगा इसमें कुछ भी बाल नहीं है, ठीक है। जब भी ब्रशिंग करते हो आपका टू फिंगर ऑफ दिस पाम उसके स्किन लेवल को पकड़ना ही है, क्योंकि वो हार्शफुली उसके स्किन। सो विनोद ऑलवेज सजेस्ट दैट आप जब भी उसको ब्रश करो यू होल्ड द रूट एंड देन कॉम्ब, ताकि आप इवन इफ इट्स अ पुल बाय मिस्टेक इट डजंट गो टू द स्किन एंड इट गेट्स हेल्ड योर। Meanwhile, while you are doing this, Jan has another question that can the butt hair be dyed at least, because all the poop and pee gets stuck and then it smells bad. Yeah, that's why I said ki butt area mein jo bhi anal gland hai wahan ke baal thode remove karna hai, aur butt area ke jo bhi baal hai zyada lambe hai to aapko tho wo he means ki butt ke side ke hai ko remove not over the butt taki wo covered rahe but uske side ke aap thode remove kar sakte taki wo zyada और वहां पे बाल जो भी है बट एरिया में बड़े बाल है तो आप थोड़ा टाइप कर सकते नो प्रॉब्लम। मिंक ऑयल है, इजी है, बायोग्रोम का है, आप जब भी ज्यादा हैवी नॉट्स है तो वहां पे स्प्रे मारो और इजी हार्मफुली उसका ज्यादा पुट किए बिना नॉट्स खुल जाता है। Can we use a serum here also? Serum भी use कर सकते हैं, but serum के बाद में वो ज़्यादा करके sticky हो जाता है। Okay. Mink oil में oil base भी है, conditioner level का है, and then उसमें alcohol है, जो easily फटाफट evaporate हो जाता है, फिर वो वहाँ के बाल बेड में रहते हैं। But then alcohol अगर वो skin पे जाएगा तो इसे नहीं ना, इसके लिए मैं बोला अब मिंक थोड़ा सा हल्का हल्का टोटल ये नहीं, बट ये सजेस्टेड बाय ये रेकमेंड है, यूएसए का प्रोडक्ट है, उन लोग ने परफेक्टली, और ये है कि एनिमल क्रुएल्टी के खिलाफ जो भी इंग्रेडिएंट्स उन्होंने यूज किए हैं समवर, इसमें कोकोनट ऑयल भी है, दैट इज गुड फॉर द स्किन एज वेल एज ये। अभी आपको आंखों का पार्ट दिखा देता हूं, जिस हिसाब से मैंने बोला ये प्रेशर पॉइंट्स वाले आप यूज करना है, जो आंखों के साइड में जेंटली इसको ब्रश करना है, देखो कुछ बाल जो है आंखों के यहाँ पे जो टियर ग्लैंड्स के यहाँ से आ जाते हैं तो वेट होता है, तो आपको वो बाल भी उसके साथ लेना है थोड़ा बहुत, ये नॉर्मल घर में करना है जरूरी है ताकि वहां के टियर ग्लैंड्स के जो आजू बाजू के बाल है वो ज्यादा वेट ना रखे। राइट, हम
while we are doing this, एक और चीज़, एक जो long coat dogs का usually होता है, जो एक luster होता है coat पे, eventually वो fade हो जाता है. तो is there any way where that could be retained or because? हाँ होता है, आपको बता देता हूँ, proper उसको shampoo. क्योंकि हर एक सबसे मेन जो भी है, आप जाते हैं डॉक्टर के पास, वेटनरी के पास, कौन सा शैम्पू, बट वेटनरी जो है, मैं वेटनरी के खिलाफ नहीं बोल रहा, बट द थिंग इज वेटनरी जो भी है, आप उनके इंटरनल पे ज्यादा प्रैक्टिस करें. हम जो ग्रूमर पर जो ग्रूमिंग जो सीख के आते हैं, उनको बालों की टेक्सचर, स्किन का टेक्सचर, वैरायटी ऑफ ब्रीड, वाइज उनके बाल के ये रहते हैं, अलग अलग टेस्चर रहते हैं, हमें क्या क्या यूज करना है हमें सिखाया जाता है. जैसे प्रोफेशनल ग्रूमर्स, देयर आर लॉट्स ऑफ, उनको वो सिखाया जाता है. आप उनसे सजेशन ले लो, या आपको नेट है, इंटरनेट है, उस पर जाओ, गूगल पे जाओ कि यूज कर सकते हैं, ऑयल मसाज जो भी है, क्योंकि ये बालों को डायरेक्टली जो भी सप्लीमेंट मिलना है नरिशमेंट होने के लिए, आप एक तो थ्रू बाय द फूड, जो भी उसका प्रॉपर खाना होना चाहिए. देयर आर सेवरल फूड्स इन रॉयल कैन आल्सो फॉर द हैवी डॉग्स, लाइक सिज़ू का एक स्पेशल ब्रांड का फूड आता है, उसमें ओमेगा 6 ओमेगा 9 है. तो आपको इंटरनली भी देना है, मतलब डॉग को फूड वाइज देना है जो उसके नरिशमेंट में अंदर से हेल्प करे, और एक्सटर्नली आप देयर आर सेवरल प्रोडक्ट ऑफ बायोग्रूम, बहुत ये है प्रोडक्ट है जो उनके बालों के लिए नरिशमेंट के लिए जरूरी है. And when we talk about the food part, so as was mentioned, omega 3 6, you need to carefully make sure that is going in the body for proper coat care and जब आप पोनी टाई करोगे, जब पोनी करना है, ओके, उसकी टोटल हेयर से पूरा रिलीव करवाना है, ताकि उसकी पूरे बाल स्किन को ना खींचे. ओके, इट शुड बी जस्ट ऑन द टॉप. ऑन द टॉप, एंड देन उसको एक सपोर्टिंग पार्ट में उसकी पोनी बांध, ओके, जो उसके फोरहेड आगे ना जाए. ये डेली ब्रशिंग के हिसाब से, जब इतना प्रोफेशनल लेवल में भी जाओ, जो भी है आप ग्रूमर के पास जाओ, वो करते हैं. या आप रेगुलर के लिए जस्ट ब्रश. Apart from this, Vinod, do you think we have to take care? Like, हमने इनल का कवर किया, हमने उनके आई का, which are the two important parts, हमने उनका पॉपा कवर किया. इनका ट्रिमिंग वगैरह कितना ऑफन करना चाहिए, and the important part of shaving. Should we shave the dog or no? No. As for me, dog को कोई भी shave नहीं करना है. आप गूगल करो, देखो, there are several dogs which use for the outdoor. जो डॉग्स है वो इनडोर, लाइक दीज आर द लैब डॉग्स, तो इनके जो बनाया गया है स्पेशली ग्रूम होने के लिए, और उनकी जो स्किन है वो बहुत ही डेलिकेट रहती है कंपैरिजनली जो स्टडी डॉग्स है, लाइक डोबरमैन, रॉटवाइलर्स, लैब्राडोर, दोस आर द वर्किंग ब्रीड्स, उनका स्किन टोन बहुत ही टफ रहता है, क्योंकि बाहर का सराउंडिंग में जो भी टॉर्चर होता है बेयर करना, लाइक उनकी स्किन नेचर ने वैसा बनाया है. ये डॉग को नेचर ने वैसा नहीं बनाया, इनके लिए इसलिए इतना बड़ा जंगल किया है, उनकी स्किन बहुत ही डेलिकेट है, बहुत ही सेंसिटिव है, तो उसको कवर अप के लिए इतना बल दिया है. हम कभी कभी स्किन का कुछ इश्यू हो गया, डॉक्टर सजेस्ट करते हैं बाइटिंग कर लो, बट वो डायरेक्टली एक्सपोज होता है टुवर्ड्स द क्लाइंट, लाइक सन रेज भी उनके ऊपर इम्पैक्ट करती है, इवन द डॉग को इरिटेशन हो जाता है, क्योंकि पोछी हुई बाल आ जाते हैं, जो बाल है, उनकी बाल की स्ट्रेटनिंग जो है
वो कर्ली होना चालू हो जाता है, देन आफ्टर आपका शिज़ू पुडल बन जाए. आपको शिज़ू को टर्न ऑफ पुडल बनाना है तो ऑब्वियसली ये मैसेजेस करूंगा वाल काट. हमारे को उसमें आप देखोगे बाल जहाँ पे है वहाँ का टेम्परेचर मेंटेन करके, और जहाँ पे बाल कट है वहाँ का टेम्परेचर उसकी फिर इरिटेशन बढ़ जाता है. स्पेशली आपको ट्रिमिंग करवाना है, थोड़ा लुक देना है, इट शुड बी इतना थोड़ा बहुत तो बाल रहना चाहिए उनकी बॉडी पे जो उसके बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन करे. मनीषा, वी आर सो सॉरी फॉर द हमारा ऑडी एकदम फुल्ली ट्रेन है टेबल मैनर्स के हिसाब से. जिस हिसाब से हम बोल रहे हैं उस हिसाब से बोल रहा है. आपको यही जो है आपको मैनर्स जो है आपको सिखाना है. और देखिए अभी हम जिस ऑडी को हैंडल कर रहे हैं हमारा हैंडलिंग बहुत ही जेंटल है, नॉट लाइक फोर्सफुली लाइक दिस. फोर्सफुली कभी भी नहीं होना है तो उसको देखो टेंशन जो कुछ भी नहीं था और रिलैक्स. तो बॉडी पार्ट जब भी हमें ब्रश करना है शुरुआत करो नीचे से ब्रशिंग करेंगे. अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ इसके हिसाब से जब ब्रशिंग करना है थोड़ा कंडीशनर बेस्ड स्प्रेज आ गया लाइक इंडोल का बायोग्रूम का है और नीम का भी है जिस हिसाब से मैंने पहले भी बताया था. ये दो आप इजीली मिल जाएंगे लेना है पार्ट करके ईच एंड एवरी सिंगल पार्ट वहां से ब्रश हो रहे. Are you settled down? Such a good boy. नीचे से चालू करना है फिर से एक बार. Thank you.
Areas under the neck, near the ears is usually when fat happens. So, वहाँ पे आप so the sprayer generally ये हो जाता है, spread भी हो जाता है और वहाँ पर combing हो जाता है और जो भी knots है आगे को भी निकल देते हैं. जिस हिसाब से बाल की ग्रो है, जो जिस हिसाब से फ्लो है, उस हिसाब से नीचे खींचना है. बस ये एंगल में फिर नीचे पुल करना है. बोथ पार्ट अब ये हो गया है. मैं अभी आगे का पार्ट लेता हूँ. द सेम अगेन. So we are brushing body using a silica brush which has got a covered tip so it doesn't hurt his skin. Using a spray so that the combing is easy. And it is recommended that the combing be done in the morning and in the evening both the times. Because the Shih Tzus have two coats, double coat, the inner coat and the outer coat. Never shave them at any cost because they have a very delicate skin and the coat is there for level defense. If we need some of the things, for that, that's not the skin temperature thermometer and the temperature of the body with the fur is much better than without the fur. So we can use the liquid for the dog, keep it like this, when the dog can comfortably rest on the pillow and can get the combing done comfortably. ब्रशिंग के लिए इजी पड़ता है. इवन जो कोट है पे जो ऑयल का बेस आता है तो उसके नरिशमेंट में हेल्पफुल रहता है. बट कंडीशनर की वजह से थोड़ा बहुत टची जो भी है हम टच फील करते हैं, हमारे डॉग इतना सॉफ्ट है तो उसके वजह से So with this, I think Hody has almost gone to sleep now because of this comfortable session that he had. Yeah, Hody, are you up? Hello, Hody. Oh, achha, he's up. He's up. So we'll show them how Hody now looks with that nice brushing. Yes.
कॉम यूज कर सकते हैं इसको इसको क्या कहते हैं ये आप ग्रूमिंग कॉम आता है बायोग्रूम का एबीके के वे पास मिलता है एंडीज केस में ओके एंडीज इसमें आपको पता चलेगा कि कहां पे नॉट्स है हम जब भी ब्रश करने के बाद में दिस इज अ फाइनल मतलब हमारा ब्रश हो गया ओके ये फाइनल टच में हमें मालूम पता है कि कहां पे ब्रश या कॉम रुक रहा है दैट मींस यहां पे टैंगल तो ये पार्ट हम So this is now being present to you our body who is now properly groomed and this is daily brushing. Yeah, this is daily and so much of a difference this daily brushing can make. Main part hai aap jab bhi bath lete ho शीशु पीट लिया या आशा पीट लिया उनकी बिल्कुल उनके बालों उनके बाल शीशु की तरह रखे तो शीशु पीट है उनके बाल काट के रखे तो बिगड़ जाओ बिगड़ दे दो सबसे बेस्ट ये ध्यान में रखो जब भी आप कोई प्रॉपर ब्रीड ले रहे हैं लाइक शीशु या लासा जो भी हैवी डॉग्स है आप उनकी थोड़ी स्टडी करो डेली ग्रूमिंग क्या करना है हाइजीन लेवल क्या करना है एंड ग्रूमिंग कहां करना है प्रोफेशनल ग्रूमर के पास जाओ जो आपको और सही करे आपकी जो भी चीज है वो आपकी फुलफिल करे ओके सो दिस आई थिंक वी हैव कवर्ड अ लॉट ऑफ टॉपिक्स ऑन शिद्दू कोड केयर इफ यू गाइस हैव एनी क्वेश्चन प्लीज फिल पोस्ट हियर वी विल बी रिप्लाइंग वी विल चेक विद द नोट्स वी विल आस्क हिम द स्पेसिफिक क्वेश्चंस And we'll be back to you on that. Thank you, Odi. So, with this note, I would like to thank you for some
for helping us, giving us such good insights on Shinsu Podcast. We will definitely keep coming.